सब्सक्राइब करिए डॉक्टर अनुराधा इनके अनुराधा's एडवांस आयुर्वेदा चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार, मैं वैद्या अनुराधा सारवे। ठंड के दिनों में और कभी कभी वेदर चेंज होता है तब हमें सूखी खांसी तकलीफ देती है। ये ड्राई कफ के लिए हम क्या करें, आज हम ये जानेंगे। ड्राई कफ मतलब सूखी खांसी होने का इम्पॉर्टेंट रीज़न ये हमारे शरीर में वात दोष की वृद्धि होना है। इसलिए हमें ये वात दोष को शमन करना है, मतलब बढ़े हुए वात दोष को कम करना है। वात दोष शमन करने में तेल हमेशा मदद करता है, इसलिए सूखी खांसी होने पर नारियल का तेल पीना चाहिए। ये नारियल तेल लकड़ी के कच्ची घानी से निकाला हुआ हो तो बहुत अच्छा है। ये नारियल तेल को थोड़ा गरम मतलब गुनगुना करें। 1 टीस्पून नारियल तेल में 1 पिंच काली मिर्च मतलब ब्लैक पेपर पाउडर मिलाएं और पिए। ऐसा दिन में 5-6 बार कर सकते हैं। इससे सूखी खांसी कम होने में तुरंत मदद मिलती है। दूसरा उपाय ये है कि घी में शक्कर मिलाकर खाएं। घी मतलब गोघृत मतलब गाय का घी ले, उसमें सीता मतलब खड़ी शक्कर मिलाएं और खाएं। ये घी को थोड़ा गर्म करके पिए और घी या तेल हमेशा डबल बॉयलर मेथड से गर्म करें तो वो ठीक से गर्म होते हैं और उनके पूरे बेनिफिट्स हमें मिलते हैं। डबल बॉयलर मेथड मतलब गर्म पानी में बाउल में घी या तेल रखकर उन्हें गर्म करें। घी या तेल को कभी भी डायरेक्टली हीट ना करें। 1 से 2 चम्मच घी में आधा से 1 चम्मच शक्कर मिलाकर हम दिन में 4-5 बार ले सकते हैं। काली मनुका 20 काली मनुका रात को अच्छे से धोकर उन्हें 1 बाउल पानी में भिगाएं। सुबह ये मनुका खाएं और ये बाउल का पानी पी लें। दिन में भी हम 5-6 मनुका 2-3 बार खा सकते हैं। अभ्यंग, हम जो तेल और घी खाएंगे उनके साथ हमें तेल का अभ्यंग भी करना है। स्पेशली छाती पर, पेट पर, पीठ पर और गले पर हमें तेल से अभ्यंग ज़रूर करना चाहिए। यह अभ्यंग कैसे करें और कब करें और उनके बेनिफिट्स क्या है, ये मैंने मेरे वीडियो में बताया है। लेकिन अगर खांसी की तकलीफ़ अधिक हो रही है तो हम दिन में 2-3 बार अभ्यंग कर सकते हैं। सूखी खांसी में जो ड्राई कफ है उसे निकालने के लिए ये ऑयल एप्लीकेशन बहुत इम्पॉर्टेंट है। यष्टिमधु चूर्ण, ज्येष्ठमध चूर्ण। ज्येष्ठमध पाउडर 1 टीस्पून लेकर उसमें 1 टीस्पून शहद मिलाकर उसे खाएं। ये दिन में 2 बार लें। सूखी खांसी में ये पाउडर बहुत इम्पॉर्टेंट है। ड्राई कफ के कारण हमें गले में भी तकलीफ़ होती है, इसलिए कुछ चीज़ें हम थोड़ी देर मुंह में रखें और उन्हें आराम से खाएं तो गले को सूदिंग इफ़ेक्ट मिलता है। ये चीज़ें हैं सीता। सीता मतलब खड़ी शक्कर हम मुंह में रखते हैं और उसका रस पीते हैं तो गले को राहत मिलती है। काली मनुका, 5-6 काली मनुका अच्छे से धोकर उन्हें मुंह में रखें और थोड़ी देर बाद उन्हें अच्छे से खाएं। ड्राई कफ के लिए आप ये उपाय करेंगे तो आपको ज़रूर बेनिफिट्स मिलेंगे। थैंक यू।